नमस्कार दोस्तों, बीएसके फार्मेसी दोस्त चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ कुछ अलग, कुछ नया। मौसम के हिसाब से मेडिसिन है। इसमें अक्सर लोग जुकाम, बुखार और खांसी से संबंधित बीमारियों से परेशान हैं, तो उन लोगों के लिए आज मैं लेकर के आया हूँ मेडिसिन। एक तो हमारे पास है हैट्रिक 3, दूसरी है ये टेबलेट बेटनिलॉन और तीसरा है कैप्सूल एक मेगापेन। तो ये 3 मेडिसिन का कॉम्बिनेशन है जो मैं आज लेकर के आया हूँ और आगे इसके बारे में जानकारी दूंगा। उससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं बात कर रहा हूँ हैट्रिक 3 टेबलेट। पहले तो हैट्रिक 3 पर ही बात करते हैं। इसमें पैरासीटामॉल, फिनाइल्फ्रिन, हाइड्रोक्लोराइड, कैफीन और डेफिनहाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड का कम्बिनेशन दिया गया है। ये अरिस्टो कंपनी का प्रोडक्ट है। पैरासीटामॉल का उपयोग तो अक्सर आप लोग सभी जानते ही हैं कि ये ज़्यादातर बुखार है, दर्द है और स्वेलिंग, क्योंकि NSAID का नॉन स्टेरॉयडल एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग जिसको बोलते हैं, उस कैटेगरी का ये प्रोडक्ट है। डाइफेनहाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड ये एक एंटी एलर्जिक है जो कि बॉडी की एलर्जी को ख़त्म करता है। और कैफीन जो है ये CNS स्टिमुलेंट है। ये अपना सेंट्रल नर्वस सिस्टम जो होता है उसके कार्य को बढ़ाता है। फिनाइल्फ्रिन जो है ये एंटागोनिस्ट है। तो ये है हमारा हैट्रिक 3 का कॉम्बिनेशन। साथ ही जब आप इसको बेटनिलॉन या बेटनिसॉल एक ही चीज़ है, एक ही कंपनी का है, सिर्फ नाम अलग अलग है, प्रोडक्ट सब में एक ही मटेरियल है। और साथ ही मेगापेन कैप्सूल, जब इन तीनों को आप साथ में लेते हैं, ये एडल्ट डोज है। मैं जो दिखा रहा हूँ कि एक टेबलेट इसके बेटनिलॉन की, एक हैट्रिक 3 भी दिखा दे रहा हूँ कि किस तरीके का आता है ये टेबलेट। एक इस डिब्बे में इस टाइप का ये हैट्रिक 3 दिखाई देता है और साथ ही मेगापेन कैप्सूल है और ये बेटनिलॉन है। तो जिन लोगों को इस समय इस मौसम में ये मेगापेन क्या है इसके बारे में भी बता देता हूँ। मेगापेन ये एम्पेसिलिन और क्लॉक्सासिलिन ये दोनों पेनिसिलिन ग्रुप की एंटीबायोटिक हैं। मतलब कह सकते हैं कि इसको हम एंटीबायोटिक के रूप में यूज़ करते हैं। तो इन तीनों को मिला के हम गुनगुने पानी के साथ में इनको लेना है सुबह शाम। तो जिन लोगों को भी कैसा भी जुकाम है, बुखार आ रहा है, सर्दी से खांसी आ रही है, तो वो लोग उन लोगों के लिए जो है बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है। तो इसको गर्म पानी के साथ में लेना है और 2 बार ही लेना है। तो ये जो है एडल्ट डोज है, बच्चों को ना दें। बच्चों को अगर देनी है तो वो जो है अपने डॉक्टर की सलाह लें, क्योंकि एज के हिसाब से अलग अलग डोज होती है। तो इसलिए बच्चों के लिए मैं प्रिस्क्राइब नहीं कर रहा हूँ। और छोटे बच्चों के लिए हैट्रिक 3 का एक सॉल्यूशन भी आता है सिरप में, और ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं है। 20 रुपये की बोतल आती है, वही 60 ml की। तो बच्चों को जो करीब 1 से 4 साल तक के हैं, तो उन लोगों के लिए 5-5 ml सुबह शाम उसको देनी है। तो बच्चों में भी काम करता है हैट्रिक 3। और ये मेगापेन हैट्रिक 3 ये दोनों अरिस्टो कंपनी के प्रोडक्ट हैं। और बेटनिलॉन जो है ये ग्लेक्सो का प्रोडक्ट है। तो साइड इफ़ेक्ट के बारे में बता देता हूँ कि अक्सर लोग कहते हैं कि ज़ुकाम की दवाई खाने के बाद में नाक बंद हो जाती है, या ज़ुकाम कहते हैं कि जाम कर देता है। तो जाम कब करता है कि जब आप उसके दवाई खाने के बाद में कोई भी तली हुई चीज़ या फैट वाली मटेरियल जो भी अगर आप खाते हैं, तो वो उसको जो है कफ में परिवर्तित कर देता है। जैसे कि आप अगर इसके बाद में अरहर की दाल है या पूड़ी है या समोसे हैं, तली हुई चीज़ कोई भी खाते हैं, तो वो फैट जो है कफ में चेंज हो जाता है। तो इसलिए वो दिक्कत करता है, फ़ायदे के बजाय नुकसान करता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है कि ये सारी चीज़ें नहीं लेनी है ये दवाई खाने के बाद में।
तो 2 से 3 दिन रेगुलर अगर आप खाते हैं तो आपकी सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी। तो ये था हमारा आज का वीडियो। हमारा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।